अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? खैरियत से? उम्मीद है सब खैरियत से ही होंगे। चलिए आगे चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ, जो कि है दिस इज चैप्टर नंबर 5, लेक्चर 5th लेक्चर एंड ए सेल्यूलर लाइफ। नेम ऑफ द चैप्टर इज ए सेल्यूलर लाइफ एंड इट्स माय 5th लेक्चर फ्रॉम द सेम चैप्टर। सो बिफोर स्टार्टिंग द न्यू टॉपिक, आई वांट टू शेयर सम ऑफ द क्वेश्चंस फ्रॉम द लास्ट लेक्चर। दीज आर व्हाट आर द कैप्सोमर्स? List down the materials present in viral core. What is the importance of integrase, a viral enzyme? What do you know about RNA-dependent DNA polymerase? What are retroviruses? Give examples. The term isosahedral is used for. So if you know the answers of the questions, then it means that you have grabbed all of the important concepts from the last lecture. And the most important thing is you need to write all of the questions in your notebook. राइट, क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनके आंसर बहुत स्ट्रेट नहीं होते। आप थोड़ा सा सर्च आउट करते हो, थोड़े से अच्छे वर्ड्स यूज करके आप प्रॉपर वे में आंसर्स इनके नोट डाउन कर लो अपनी नोटबुक में। देन इज द स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियोफेज। सो टुडेज टॉपिक इज स्टार्टिंग फ्रॉम द स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियोफेज, देन आई विल मूव इट टू ऑन द लाइफ साइकिल ऑफ बैक्टीरियोफेज। सो बैक्टीरियोफेज इज अ वायरस व्हिच इज गोइंग टू अटैक ऑन बैक्टीरिया। Bacteriophage is a virus which has to attack bacteria and its shape is tadpole shaped. Its body is consisting of three parts, head, neck and tail, right? Its body has three parts, head, neck and tail. Basically, head is consisting of the single-stranded genome and its shape is icosahedral. We have discussed it in the last lecture. What is the meaning of icosahedral shape? And below the head is a neck or collar. Basically, collar is also the part of the neck as well. I'm sharing a figure with you. Now look at this diagram. It's a 3D diagram of a tadpole virus. Please look at the yellow figure first. This is the its head, which is its shape is icosahedral. You can see a triangular 20 facets hexagon ya polyhedral, you can say. So ab iska ye jo head ho gaya, and this head obviously must have its genome as well. The genome of a tadpole virus is single stranded DNA. ठीक है, 3D हो गया ये। एंड दिस इज ओवर हेयर, हेयर इज वी हैव कॉलर एंड द रेस्ट इज कॉलर और यू कैन सी द नेक नेक एंड देन दिस इज द टेल फाइबर्स एंड दिस इज बेस प्लेट। ओके, नाउ लुक एट दिस डायग्राम। द होल बॉडी इज कंसिस्टिंग ऑफ टू मेन मैक्रोमोलिक्यूल्स। ठीक है, द होल बॉडी ऑफ बैक्टीरियोफेज इज कंसिस्टिंग ऑफ टू मेन मैक्रोमोलिक्यूल्स। वन इज जीनोम एंड अदर इज द प्रोटीन। वट एवर यू कैन सी अ ब्लैक पोर्शन इन दिस डायग्राम इज द केमिकल नेचर इज प्रोटीन। ओके, वट एवर वी कैन सी द ब्लैक थिंग इन दिस डायग्राम इज प्रोटीन इन नेचर एंड वट एवर इट इज पिंक इज द जीनोम। इट कैन बी डीएनए और आरएनए, but as far as viruses are concerned and tadpole viruses are concerned, so this is DNA and DNA is single stranded DNA. okay, so only two things are present in the tadpole virus or any virus, that is protein and genome. So here is the detailed diagram labeling of the T4 bacteriophage. So you need to draw this diagram, by the way. You have to draw a six-cornered ring first of all, and then in the center you have to show at least 3 to 4 triangles. 1, 2, 3, 4. Then this region is collar and this is sheath. All collar, sheath and basal plate, all three will form the tail of the tadpole virus, right? And these are the long tail fibers of this virus. This is the detail labeling. You need to draw this and along with all of these labelings. Next, coming to the next topic, which is the life cycle of bacteriophage. Now, the life cycle of bacteriophage are of two types. One is lytic and other is lysogenic. All of the big viruses can go through one of the cycle. Actually, they have to lyse the host cell, but some of the virus have capability of staying in the body of host without making any trouble to the cell. Now, first of all, the very first cycle is life cycle of bacteriophage and the lytic cycle. So I'm going to discuss today lytic cycle, and in the next lecture would be the lysogenic. So lytic cycle, as far as lytic cycle is concerned, so this life cycle has mainly two steps, right? One is infection,
इन्फेक्शन द स्टार्ट ऑफ द साइकिल एंड देन रेप्लिकेशन फेज, बेसिकली टू फेजेस यू कैन से. फर्स्ट ऑफ ऑल द इन्फेक्टिव फेज एंड देन इज रेप्लिकेटिव फेज, राइट. सो एज फार एज इन्फेक्टिव फेज इज कंसर्न, इट हैज थ्री मेन स्टेप्स. प्लीज फोकस ऑन दिस पॉइंट. इन्फेक्टिव, नाउ वायरस इज अबाउट टू फॉल ऑन द बैक्टीरिया एंड देन इट हैज टू एंटर इट्स जीनोम इन टू द बैक्टीरिया. दिस इज कॉल्ड एज इन्फेक्टिव स्टेज. And then infective stage involves three things. I have already told you. One is adsorption, then penetration, and genome injection. Okay, in the infective stage. Let me show you a diagram for this. Look at this virus, right? This is a tadpole virus. Over here, we can see a bacterial cell. So this is the bacterial cell wall and cell membrane. Over here, we have the bacterial cell wall and cell membranes. And this is the bacteriophage. You can see the you can see the basal plate, the tail fibers, the sheath, core, collar, and the head of the virus. The head consisting of the single-stranded DNA as well. Now, what it do? It has to squeeze these fibers. And then it has to insert its basal plate into the cell wall and cell membrane of the bacteria, right? So jo insert kar raha hai na, basal fibers apni, these have the lysosomes, right? These have the enzymes which are going to help the virus in creating a hole in the wall of the bacteria. Okay, ye basal plate mein एंजाइम्स कुछ सिक्रेट करता है जिससे वो उसमें उसकी मेम्ब्रेन में होल हो जाता है. एंड थ्रू होल देयर इज अ कोर इन द सेंटर ऑफ द कॉलर. ठीक है, इसकी जो नेक थी ना उसमें एक कोर था. ये कोर एक पतली सी ट्यूब है. ठीक है, ये क्या करता है, सुराख करके एक कोर अंदर डाल देता है. राइट, इन दिस फिगर यू कैन सी दैट कोर इज गोइंग टू एंटर इन टू द बैक्टीरियल सेल वॉल. इट इज बेसिकली क्रॉसिंग द सेल वॉल एंड ओपनिंग इन टू द साइटोप्लाज्म. By doing this, what is the meaning of this thing? या इसका मतलब ये है कि जो अपना जीनोम है ना वो बहुत सेफ तरीके से बैक्टीरिया की बॉडी में डालता है. वजह क्या है इसकी कि अगर वो एयर को एक्सपोज हो जाए ना तो वो डैमेज हो जाता है. सो आप चेक कर रहे हो कि ये बहुत ही सेफली अपना कोर पहले इंसर्ट किया इसने अंदर. दिस इज कॉल्ड द एड्सॉर्प्शन, दिस इज कॉल्ड इज ट्राइंग टू पेनिट्रेट, एंड देन दिस इज इंसर्शन ऑफ जीनोम. ठीक है, इंसर्शन ऑफ जीनोम, दिस इज वॉट इज कॉल्ड एज द इन्फेक्शन प्रोसेस. Right, this is called as infection portion. I have another figure. Look at this figure. ये फिगर मैं आपको क्यों दिखाना चाह रही हूँ, बिकॉज हाउ बैक्टीरिया वायरस इज गोइंग टू अटैक द बैक्टीरिया. बिकॉज बैक्टीरियल सेल वॉल हैव सम रिसेप्टर्स, उनकी सेल वॉल पे कुछ रिसेप्टर्स होते हैं. एड्सॉर्प्शन, मैं वर्ड यूज कर रही हूँ एड्सॉर्प्शन. इसमें क्या होता है कि कोई भी प्रोटीन मॉलिक्यूल जब भी किसी सेल सर्फिस, किसी सॉलिड सर्फिस के साथ जाके अटैचमेंट शो करता है, एंड दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज adsorption. It means the attachment of the protein molecule to the solid surface is called as adsorption. And the solid surface, na, it has a specific, receptors on it. Okay? So, ये binding receptor की वजह से मैंने आपको ये वाली figure दिखाई है. Otherwise, concept तो पिछले figure में complete हो गया. यहाँ भी वही हो रहा है. ये receptors के साथ देखो आके specifically attach हुआ. And then इसकी ये tail pins आई, वही basal plate. और यहाँ पे आ रहा है penetration, and then this is basically called as insertion. So this is the very first step, infection process. हमने वो complete कर लिया. अब इसकी तरफ से अगर रीडिंग लेना चाह रहे हैं तो एड्सॉर्प्शन फर्स्ट स्टेप मीडिएटेड बाय टेल फाइबर्स एंड टेल पिन्स. फेज अटैच टू स्पेसिफिक रिसेप्टर. ठीक है, अटैच टू स्पेसिफिक रिसेप्टर ऑन बैक्टीरियल सेल. देन पेनिट्रेशन, इंसर्शन ऑफ कोर ट्यूब, कॉन्ट्रेक्शन ऑफ शीट एंड रिलीज ऑफ लाइसोजाइम दैट डाइजेस्ट द पोर्शन ऑफ बैक्टीरियल सेल एनवेलप. सेल एनवेलप से मुराद है सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन. होलो कोर ट्यूब इज पुश्ड थ्रू बैक्टीरियल एनवेलप. कुछ बैक्टीरिया के पास सेल वॉल के अलावा भी कुछ होता है वैसे तो, मगर आगे चलते हैं फिर उसको फिर डिस्कस करेंगे. देन लास्ट स्टेप इन द इन्फेक्शन प्रोसेस इज जीनोम इंजेक्शन. इंजेक्शन ऑफ वायरल डीएनए इन बैक्टीरियल साइटोप्लाज्म. ओके जी, ये तो हमारा पहला स्टेप हो गया इन्फेक्टिव इन्फेक्शन प्रोसेस. नाउ वी आर एट द सेकेंड स्टेप विच इज कॉल्ड एज रेप्लिकेटिव या लिटिक साइकिल. ठीक है, नाउ लिटिक साइकिल और रेप्लिकेटिव स्टेज जो होती है इसकी, इसमें
हर वो वायरस, लिसन टू मी केयरफुली एवरीवन, हर वो वायरस जो लिटिक साइकिल करता है उसे हम विरुलेंट फेज कहते हैं. द टर्म विरुलेंट मींस डिजीज कॉजिंग, द टर्म विरुलेंट मींस इनवेडिंग, ठीक है, जो डैमेज को बढ़ाए. सो विरुलेंट फेज भी इसको कहते हैं, इसको लिटिक फेज भी कहते हैं. बैक्टीरियोफेज को विरुलेंट फेज भी कहते हैं और लिटिक फेज भी कहते हैं, ठीक है. So the bacteriophage that performs lytic cycle, जो भी bacteriophage lytic cycle perform करेगा उसका नाम या तो virulent phase होगा या lytic phase होगा. यानी कि ये question बड़ा done होता है कि difference आ जाए इन दोनों में. तो ये एक बड़ा अच्छा important point है, virulent phase. जब दूसरी cycle कराऊंगी तो आपको differences करवाऊंगी. So causes lysis of its host after its own multiplication. इस stage में उसने क्या करना है कि अपने host की death करा देनी है by bursting of the host cell और अपनी बहुत सी copies बनवा लेनी है. इस रिलेशनशिप को मास्टर स्लेव रिलेशनशिप कहते हैं. ये अंदर जाता है और बैक्टीरियल सेल का मास्टर बन जाता है, ठीक है. ऐसा नहीं कि बैक्टीरिया आगे से कुछ नहीं करेगा, वो हम फिर बैक्टीरिया वाले चैप्टर में डिस्कस करेंगे. सो मास्टर स्लेव रिलेशनशिप से कहते हैं अगर तो वायरस ने बैक्टीरिया के सेल पे कंट्रोल कर लिया तो. ओके, नेक्स्ट इज होस्ट जीनोम डीएनए इज इमीडिएटली डिसइंटीग्रेटेड. जैसे अंदर जाएगा अपने एंजाइम सिक्रीट कर देगा, जिसकी वजह से क्या होगा कि होस्ट का जो जीनोम है उसके पीसीज हो जाएंगे और वो फंक्शनल नहीं रहेगा. फिर उसके अपने वायरली एनकोडेड डीएनए इज एंजाइम के थ्रू ना. फिर वायरल डीएनए इज अंडरगोन सर्टन केमिकल मॉडिफिकेशन ताकि वायरल डीएनए को वो डाइजेस्ट ना करे. लाइक फॉर एग्जांपल तुम ये समझो कि किसी जीनोम के साथ मिथाइल जगह जगह लगा दिया गया है और एंजाइम को पता है कि ये तो मॉडिफाइड फॉर्म है, इसको तो मैं नहीं कट कर सकता क्योंकि इसमें तो जगह जगह मिथाइल लगा हुआ है. तो हो सकता है कि वायरस अपने जीनोम पे मिथाइल लगा दे या कुछ भी और मॉलिक्यूल लगा के एक निशानी रख दे ना कि एंजाइम को पता चल जाए कि इसको मैं नहीं कट कर सकता. ओके, आगे चलते हैं. दिस इज बेसिकली द होल ऑफ द साइकिल विच इज कॉल्ड एज लिटिक साइकिल. सो स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट स्टेप, दिस इज कॉल्ड एज अटैचमेंट. अटैचमेंट इज वाज द फॉल ऑफ बैक्टीरिया ऑन द बैक्टीरियल वॉल, और यू कैन से द एड्सॉर्प्शन. एड्सॉर्प्शन हुई, फिर पेनिट्रेशन हुई, फिर इंसर्शन हो गई. इंसर्शन हो गई, इंसर्शन के बाद ट्रांसक्रिप्शन शुरू होगी. डीएनए से आरएनए बनाया गया और एमआरएनए, जो एमआरएनए बना के उसने, अब एमआरएनए कैसे बनाया, बैक्टीरिया का सब सामान यूज करते हुए उसी का आरएनए पॉलीमरेज लेके आरएनए बनवाया, उसी का राइबोसोम्स लेके अपनी प्रोटीन्स बनवाएगा और बेशुमार अपना सब सामान बनवा लेगा. यू कैन सी इन दिस फिगर रेप्लिकेशन ऑफ फेज डीएनए एंड सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स. अपनी सारी प्रोटीन्स बनवा रहा है और अपनी सारी डीएनए की कॉपीज बनवा रहे हैं. इसके बाद ये तो उन्होंने थोड़ा सा बड़ा भी करके दिखाया आपको कि अपने सब पार्ट्स ने उसने असेंबलेज शुरू कर दी है, ठीक है. असेंबलीज को हम बोलते हैं असेंबलेज शुरू की. असेंबली के बाद इसको हम मेच्योरेशन भी कहते हैं. इस स्टेप के बाद मेच्योर हो गया. जैसे ही मेच्योर हुआ और इतने ज्यादा मेच्योर वायरस उसके सेल में जमा हो गए कि अब बैक्टीरियल सेल बर्स्ट कर जाता है और वो सारे रिलीज हो जाते हैं एंड दे आर रेडी टू इन्फेक्ट अदर बैक्टीरियल सेल्स. आई एम गोइंग टू रिपीट दिस साइकिल विद अनदर फिगर आफ्टर रीडिंग दिस मटीरियल. Therefore, such enzyme does not affect its disintegration. और ये सारी पॉइंट्स बता चुकी हूँ ना. Subsequent steps in the replication में synthesis of phage बनाना है ना. सबसे पहले assemble करेगा, फिर mature करेगा, फिर lysis करवाएगा cell की and then release, जो मैं भी आपको figure में दिखा रही थी. Okay, अब ये मैं थोड़ी देर में आपको read करते हैं. हम पहले ये figure देखें. लुक एट दिस फिगर. अब आप देखो यहाँ से वही दोबारा से मैं वही फिगर आपको दिखा रही हूँ. अटैचमेंट हुई, ठीक है. अटैचमेंट के बाद ये देखो अटैचमेंट हुई. अटैचमेंट के कोर देखो अंदर इंसर्टेड है, ठीक है. कोर अंदर चला गया, इंसर्ट हो गया. इंसर्ट होने के बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या हुआ, ये इंसर्शन ऑफ जीनोम हो गया. जीनोम अंदर चला गया. जीनोम इंसर्शन होने के बाद ये वाला जो पड़ा था जीनोम, देखो उसका नाम ही नहीं है अंदर, ठीक है. क्यों? क्योंकि इसको डाइजेस्ट कर दिया गया है. देन आप देख रहे हो कि असेंबली शुरू हुई है. हेड बन चुका है. हेड के अंदर डीएनए भी डाला जा चुका है. अब उसके साथ उसकी टेल अटैच की जा रही है. नाउ दिस फिगर इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई थी कि इसमें हर चीज अलग अलग दिखा रहे थे. ये देखो बेसल प्लेट. बेसल प्लेट के ऊपर टेल अटैच हुई. टेल के ऊपर उसके वो टेल प्रोटीन्स अटैच हुई. टेल प्रोटीन के ऊपर उसका कैप्सिड और कैप्सिड के अंदर डीएनए वाले डला होगा. फिर ये कैप्सिड ऊपर अटैच हुआ और फिर नीचे देखो टेल फाइबर्स रह गई हैं बस. फिर टेल फाइबर अटैच होने के बाद दिस फेज इज बेसिकली कॉल्ड एज असेंबलेज, ठीक है. असेंबल हो गया. जब ये असेंबल हो गया अंदर, पूरा असेंबल हो गया, तो इसके बाद रिलीज हो जाएगा, ठीक है. सो दिस इज द लिटिक साइकिल.
इसके पीछे वाला जो पेज था वो थोड़ा सा रीड कर लेते हैं। स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स, हेड टेल एंड प्रोटीन्स नीड फॉर लाइसिस आर सिंथेसाइज, सब कुछ बना लिया गया। न्यूक्लिक एसिड इज पैक्ड इनसाइड द हेड एंड देन टेल इज एडेड टू हेड असेंबलेज। मैच्योरेशन में क्या हुआ, असेंबली ऑफ फेज कॉम्पोनेंट्स इंटू मेच्योर इन्फेक्टिव फेज विद इन 20 to 25 minutes अप्रॉक्सीमेटली 200 फेज। मीन्स के उसी तरह 20 से 25 मिनट के अंदर 200 फेज पार्टिकल्स रिलीज होते हैं फ्रॉम द बैक्टीरियल सेल। Lysis and release bacteria begin to lyse due to accumulation of lysis protein lysosome अंदर। बहुत ज़्यादा वो अपने proteins produce करता है ताकि उसकी lysis आसान हो सके। उसने ऐसे भी मर जाना है क्योंकि उसके अंदर अब कुछ नहीं है जिंदा रहने के लिए, लेकिन चूंकि वायरस को पता चल गया कि इस सेल की डेथ होने वाली है, तो वो ऐसा काम करता है, ऐसे एंजाइम सिक्रीट करता है कि बैक्टीरियल सेल बर्स्ट कर जाए और कहीं वायरस उसके साथ ना मर जाए। ठीक है, सो दिस इज द एंड ऑफ द लाइटिक साइकिल, जो कि बैक्टीरियोफेज की एक साइकिल थी। ठीक है, तो कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड हिट द बेल आइकन एज वेल। ठीक है, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होगी।